अगर आपको खांसी चलती है तो आधा चम्मच काली मिर्ची का चूर्ण बनाकर उसे शहद में मिलाकर सुबह सुबह चाटने से आपकी खांसी ठीक हो जाएगी, चाहे वो खांसी कितनी ही पुरानी है। हाथ जल जाता है, पैर जल जाता है, तो दाना मेथी जो होती है उसे पीस कर उसकी लेप चढ़ाकर आप बिल्कुल स्वस्थ हो सकते हैं। आपका घाव भी नहीं दिखेगा और नहीं निशान दिखेगा। आपके मुंह में अगर छाले हो रहे हैं तो जायफल को आप बारीक पीसकर 1 गिलास गर्म पानी में उसे उबालकर गरारे करने से आपके छाले ठीक